नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल इंडियन होम टिप्स में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कफ, खांसी, गले में दर्द, थ्रोट इन्फेक्शन, इन सारी समस्याओं के लिए एक रामबाण इलाज। जी हाँ दोस्तों, खांसी एक बार जब हो जाती है तो इससे पीछा छुड़ाना मुश्किल हो जाता है। जिन लोगों की इम्यूनिटी पावर बहुत ज़्यादा कम होती है उन लोगों के लिए तो एक बहुत बड़ी परेशानी बन जाती है। जब भी थोड़ा सा मौसम बदलता है उन लोगों को खांसी, कफ, गले में दर्द, थ्रोट इन्फेक्शन, ये सारी समस्याएं जकड़ लेती हैं और वो इन समस्याओं के लिए तरह तरह की दवाइयाँ लेते हैं, कफ सिरप लेते हैं, फिर भी उनको आराम नहीं मिलता है। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक ऐसा ही घरेलू इलाज जिससे आपकी ये सारी समस्याएं होंगी दूर और आपकी इम्यूनिटी पावर भी बढ़ जाएगी। चलिए जानते हैं कि वो फॉर्मूला क्या है। तो इसके लिए सबसे पहले दोस्तों आपको लेना है अदरक। जी हाँ दोस्तों, आपको अदरक लेना है। अदरक सभी के घरों में मौजूद होता है और ये एक बहुत ही अच्छी आयुर्वेद के अंदर औषधि भी मानी जाती है। अदरक सिर्फ खाने पीने में ही नहीं बल्कि ये एक दवाई के रूप में भी काम करता है। तो अब आपको अदरक का करना क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, आपको अदरक लेना है और उसको छोटे छोटे पीस में काट के उसको कूट लेना है। हमको अदरक का जूस निकालना है। उसको कूटिए और छलनी के अंदर छान लीजिए और करीबन 1 चम्मच अदरक का जूस या रस निकाल लीजिए। जब आप ये काम कर लें तो आपको इसके अंदर एक चीज़ और मिलानी है और वो है दोस्तों शहद। शहद भी दोस्तों एक ऐसी औषधि है, एक ऐसा रसायन है जिससे बहुत तरह की बीमारियां दूर होती हैं। तो आपको 1 चम्मच अदरक का जूस लेना है और 1 चम्मच ही शहद लेना है। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है और आपका फॉर्मूला बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, आपको सिर्फ इतना ही करना है और आपको इसके अलावा कुछ नहीं करना है। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको इसका सेवन किस तरह से करना है। आप शाम को या रात को खाना खाने के बाद इसका सेवन करें और आप देखेंगे 2 से 3 बार के इस्तेमाल में ही आपको इसका पूरी तरह से लाभ मिलेगा। आपके गले में जो दर्द हो गया था, थ्रोट इन्फेक्शन हो गया था, आपको बहुत ज़्यादा खांसी हो रही थी, गले में दर्द हो रहा था, ये सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी और वो भी बिल्कुल 100% नेचुरल तरीके से। इसमें किसी तरह की कोई मिलावट नहीं होगी, किसी तरह की कोई दवाई गोली आपको लेने की ज़रूरत नहीं होगी। आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको इससे बहुत ज़्यादा लाभ होगा। दोस्तों, ये जो नुस्खा है, ये जो फॉर्मूला है, ये बहुत पुराने समय से लोग करते आ रहे हैं। पहले के समय में लोग इसी चीज़ का इस्तेमाल करते थे और खांसी का इलाज किया करते थे। दोस्तों, समय के साथ ये चीज़ें पीछे छूट गई, लेकिन अगर आप आज भी इन चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे तो आप देखेंगे ये बहुत ही ज़्यादा कारगर हैं और आपके गले को बहुत ज़्यादा आराम पहुंचाएगी। चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो, हमारी वीडियो को कीजिएगा लाइक और शेयर और हमारे चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब।